चल हो गया सुधा छिड़ियो नहीं थी मेरा पैर फिसल गया नहीं मेरा बूझ में पाऊंगा पैर ऊपर पाऊंगा भाई बैठे बैठे खेले जाने दूर बच्ची यार स्टेज इसला ना दी उन्हें लॉय डबो जी छड़ दे रीति क्या देखकर भी नहीं आना कल्ले कल्ले ये सोचता है कि तोड़ के तैड़ दिया दोनों वरना कौन कर रहा है मेरा नाम ले दी है सोचते कहता है सोच के मन जड़े तो मगर मत खुदा दे नाम मत खुदा दे देखिए किसी छोड़ी जा कुछ भी नहीं छोड़ मत मत छोड़ पैर दो और तो बटन दे पहले मगर मत देगा और तो ऊपर को अरे नहीं तो आज में टैप ये बात भाई ऊंचा हम देखो किस है उसके सच पापा पागल एक थप्पड़ मारो पापा पिट्टा को कुटिया खाऊंगा अरे भाई मम्मी कर रहा है एक बार नहीं डाल कर दे इसका मैं ट्राली के अंदर डाल इसके अंदर 3 कई आदमी लोड होंगे ये सीट आदमियों को बैठने की सीट नहीं पहले माटी का इधर में खोदता वो ढूंढे क्यों या क्या चीज है नुआया करे इधर हां नुआया करे इधर कितना मन में हो रहा है इधर ओए ये तो बताइयो क्या चला ये क्या चीज है मन खोदते खोदते पाएंगे के जा देखो जुड़ तो लगा कर लग तार है ना तो ना जुड़ा भैया तो कितना तुम्हारा हुआ हां सुनना है मैं तो डर लग देना है तार लग ये कपड़े लगे दो ए नु कपड़े के जड़ो ओए तारी वीडियो बनने लग रही है अरे मैं तो तारी वीडियो में देखूं समझ में नहीं आ रही मेरा तारी बात भी रिकॉर्ड हो रहा है यू क्या तेरी भी तो बात रिकॉर्ड हो हमारी बात के लग रहा है देखो यू ये तो उड़ती है वाला इसकी इसके ऊपर चिट्ठी होनी चाहिए या तो इसका उड़ा का गड़ रही और पे छोड़ देना वाह बढ़िया वीडियो है ये बनवा कर दो ये बहुत कोई जड़ है ओ 3 मिनट 28 सेकंड हो गए वीडियो बनती ने इतना ना कोई यार बुला लो 3 मिनट 29 सेकंड 32 33 34 लाइट के ऊपर बॉडी लाइट दागे और देख पार कर दे ओए लगा 12 मिनट की वीडियो कौन है मैं जा रहा हूँ साथ कीड़े ढूंढने देना कहाँ जा रहे हो घर पे नहीं आपके वीडियो बन रही है भैया मैं देख रहा हूँ मेरे तरह को बताओ पागल था उस बालगा नलायक बाल तताया खाल में तुझरा एक बत्तख देखो देखो कहाँ है देख लीजिए देखो ओए उड़ दो आरती की जिया ले रही आरती को देखना ले रही डंडे मार डालूंगी यार इसने तो ये पे दिख रहा है देख मगर मत देख लिया अरे सही साइड में लड़ो तो हम इस साइड में कैमरा चालू है नुन्ना करो
कूल बन जाए इतना तो पता है अंतिम हो गया ओरे बैठे बैठे भी आओ ना एक गाजर ना मैंने कुकर में डाल दिया कि दो मगर अरे इसके बन गया क्यों मैंने गेट ला दिया कदे चोर चाप लगा क्रिस्पी तार है आओ तो सब का नहीं गिरेगी ये बेटा नहीं रंग बिरंगी दूध पाला कोई कवा जड़ा कोई कवा कपड़ा कपड़ा ही देखो भाई नींबू का रेत है नींबू का पेंडा है बेटा पानी उसमें हेलो कर दो हेलो लो मिट्टी हेलो करो सर मिट्टी नहीं है हेलो लो मिट्टी खाओ मेरा मारा में तेरा मार दूंगी हेलो करो हेलो इधर का बेटा पी लो इधर आते हैं देखो अरे सब भी कर दे हल्का हल्का लोड ज्यादा हेतर कर बेटा बोले हेलो उधर करके मुंह करके हेलो ये है तो लगा बहुत सारा नींबू का ₹50 भी चल आ दे मुंह बंद मत मार सब है राजी दाना नहीं दी आप दे ये तो ये दादी पूरा नहीं दादी पूरी वीडियो बहुत अच्छा है ने पर ये मगर मत अरे आप राजी है ऐसे नहीं उठा लिखता बगल में बाहर का हां तो राजी की किस का दे रही थी बात कोई कर बाहर बगा बिजली की तार काट लग गया ना होते का पूरा नौकर पर है ठीक है देखो मैंने बहुत सारी पाइप बनाई दिल गए कागज के लिए लेकिन ये काम बच जा तब मानी का गया है मानी का देख मानी का गया बाबा मानी को ट्रैक्टर पर बैठा दे ट्रैक्टर छेड़ कर ले अरे देखो क्या चीज देखो ये है एक नाइट पौधा इसके नीचे लगा है पपीते का पेड़ बहुत बड़ी ये है मानी शीशे की मानी हेलो ये है दिस इज ए गाजर जिसका मुंह पतला सा है अरे रे दिख रहा है देखो ये नागिन भी बन जाती है पैर दे दिया तो देख ये अरे मैंने बहुत पैर तेरा भाई पुल तोड़ा मैंने बहुत सारे पार्ट से बनाए क्या है मैं तेरे बाल डालूंगा मैं तेरे दोनों के डालूंगा वो मैं को देखो हाथ देखा दिखा गया हाथ देख लिए जे तू नीचे कूद गया नीचे मगरमच्छ मगरमच्छ एक हाथ में खा लिया बना एक हाथ में खा गया मगरमच्छ उसका बेटा है मेरा बेटा है मैंने इतना घेर दिया वो भाई गेट खोल दे भाई अरे भाई भाई तुम लो भाई बैठ पड़ गई टक इसलिए अपन ने दूसरा रास्ता मांगना गुल्लू आराम से ले जाओ मैंने बहुत सारे सामान डाले हुए हैं उनके का ये ना जिस खड्डे का ऊपर को कर दे कदे इसमें कोई डाय पड़ा फिर ऊपर काटना भी मुश्किल है पैडी को इसमें ये जिसका ऊपर को ला दे पुल बना दे मैं बनाना मैं बनाऊं पूरा को बना दे तब को अच्छा बनाते हैं मजा आ गया बहुत सारी डंडियां आराम से ले चलो ओ पुल बनाने के लिए ये और बना दे ओ मैं बनाऊंगा मैं बना दूं तो इतना देखिए अब किधर लाइट रंगा खाना बड़ी रास्ते पागल दे ओ मैंने रास्ते पे आके भाई देखो बड़ी मैं बना दूं तारा मत कौन सा मैं आजाद आप तो अपनी मिट्टी पूरा लो पूरा तक ही खा फट दरवाजे काम लिया मिट्टी लेके कौन जाता और इसके छोड़ ना मैं बनाऊं दो बने हां दो बनाने हैं चार ऊपर जो घास पे दिया एक खातर तो ऐड काट के करोगे काट लो इसका मैं और गातर गुतर है ना पड़ी आराम से पड़ी के
मैं भी पैर को भाई तो पाड़ो जड़ता रावता है तो पाड़ कोड़ जड़ता है इकट्ठे नहीं इकट्ठे तो माटी का नहीं आओ एक एक पाड़े का अनु खाए तो सही पाटे में लोरी करवाता है माटी वाला गिंदा आदुराम तो पाड़ो इसकी अरे वीडियो में तो ओनली मैं आ रहा हूँ हाँ मैं गाँव पारा मस्ते करते अरे उड़ा चलो तमें उड़ा चलो अरे इधर उड़ा चलो उड़ा जाओ वाह थोड़े ले उठाएगा हाथ मोड़ के लियो भैया अरे ये हमारा स्टाइलिश फूल है भाई या वो तो ये समझा के पूरा फूल का नाम इतना पाड़े ये भाई गंदा सर पड़े तो घास लिया क्या है भैया वाह उड़ती घास काट दे मैं तो रखूंगा दे अरे हमें एक और डालनी चाहिए ये ओए ये मत करो काम अभी कौन भाई रुको हम अभी बना रहे हैं ये अच्छा है एक नीचे को एक ऊपर को ले दे अरे ये अरे ये किसने फाड़ दिया भैया हम फाड़ा नहीं है सुबह हो गई इसलिए ग्राहक आए उनको हम इस पुल के कैसे अरे इनको निकाल दे यार अरे ये भाई ये बढ़िया इनको निकाल दे क्या जाने के लिए ना भाई बहुत मार है दवा रीति का फिर ले आऊंगे ये वीडियो बना उड़ा जाओ रात को ये पे खींचा अरे रुको ये पुल बना लिया देखो किसका पुल है नेता का पुल है ये भैया नया देखो कैसा पुल है ये इसे है अगर यहाँ से जाते हुए रस ये टूट गया ये नीचे वो खड्डा है उतरे जाएगा और इस अगर ट्रैक्टर वापस जाना इसको ट्रैक्टर भी जा सकते हैं हाँ और ये पेड़ बहुत बड़ा है इसलिए ये ऊपर वाला नहीं है ऊपर वाला इसलिए अगर वो यहाँ से जाए तो गिर सकता है ना ऊपर वाला यहाँ से जाने के लिए यहाँ से जाने के लिए है बाबा ओ बाबा मिल गया इतना डैपरे का गुड्डा है ना मेरा हाथ माटी में लगा दी मैं देश का एक स्टाइलिश बनाऊं अभी तो मैं बहुत बड़ा लगाया था वो कहाँ गई वो किसे चिल्ला ले मेरी लाइफ में लाठी बहुत सारी लाठियां हैं अब हेल्थ आ गया देखो मैं डब्बा अब हेल्थ आ गया ये ले ये तुम
अब हाथ में नाम लगा ये नीचे से मोटे होनी ये नहीं हर ये पहला भी तो ये था और ये भी हुआ है इधर सेट फोन आपड़ा का मोड़ फटकार गया है पका बैठ गए बेटे फटकार ही हमरा देखो भाई क्या स्टोरी है कोई 3 मिनट आवा 3:30 हो गए तेरे 3 बड़े 3 हो गए टाइम बड़ा का तू 3 बड़े डाउन लाइट दी 3:30 हुए पे पूरा को छोटे आदमी का नीचे हम बड़े आदमी का नहीं ऊपर का बना डब्बा बना पहले यो ले दो तो पूरा का नाश्ता दे दो एक नाश्ता दियो शाकाहारी का दीवानी रखा मेरा 16 मिनट हुई है अरे 1 घंटा बनाएंगे ये आधा घंटा अब आधी घंटा ये है ना देखो सॉरी के मम को ना समर वाली के 10 मिनट का यो नहीं ले था ना और तो बहुत तो नहीं साथ तेरा फुल को मत मैं इसे तो बनो मजबूत बनो बिजली है ये इतना ना साया ये घनासा द कार्पेट बैठे में तब नेगेटिव था वो रीति का बैठे में तब नेगेटिव था वो ये ऊपर टूट रहे नहीं बैठे में रहा था पूरा बांध दिया भाई तुमने तो पूरा बांध दिया भाई तुमने तो अनुमान और ला नहीं इस बुड्ढा का पैंट में बड़ा है बेटा से नहीं अच्छा मत खा ले दी और नहीं ना कोई ना सबेल बांध के बात चाहिए ना फिर मन कर और दीदा कर ले बस सही ये मोड़े हटे ना हटे किसका पीस नहीं है तेरा फ्रेंड से बुला लगा पान बजे बढ़िया करे नहीं था पान में क्या जिंदा लग रहा था ये पूरा संता गया वासी एक फूल मिल गया अरे रुको ये नीचे अरे एक मशीन से नीचे से लकड़ी हवाई जा रही है हां हमारी पूरा मिट्टी ढूंढ रहा है तो गया ऊपर गया समझ घोड़ का आ गया था बड़ा उसकी मम्मा का दे रहा है अरे अभी वो बड़ा वाला लाया था ना मैं ये तो अरे वो तो बड्डे वाला किसके बड्डे अरे बड्डे वाला मिट्टी लगा रहा था अब ये निकला घास ले क्या घास दो घास ले हम बहुत सारी लकड़ियां लाए हैं ट्राली दौड़े छुड़े और ट्राली को मैं कोई खेल रहा धक्का मारने वाला अरे इन्हें फूल तोड़ दिया रे बाबा लगता है ऐसे फूल बनाना
God, sorry, Mickey. I'm not gonna mess up. इसमें पानी करना है ना ना पर कितनी देख ली मैं डाल लूंगी एक बार कोई बनाना अपना काम ओए हाथी कुड़ा गाजर बोल गई जरा तू बैठा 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 ना इनको हर्ष गाजर बोल गई डोलियां पे दे बीज खतर ये बीज खतर इन पे ना बैठो डोली दा तला उतर के हां तारा बोल काड़ा चुगड़ दा घोड़ा हाथी बैठा चुना करना रख पूरा बोल के चुने बोल के तेरा पैर देगा देश का नाम लागन दियो Kalau apa mau saja tadi ya dah. Jukir. ना घास से पच्छा है भाई ये घास था अपना एक बहुत पैदा है घास नहीं एक घास अपना ना नहीं बड़ा अपना कहीं जब घास जाके रुक गया है पेपर कालाकार घास के गाने बहुत सारे घास एक काका अरे एक तो कभी नहीं खाया है ना नहीं खा लिया अरे मत तुमको बुला दी अरे कहाँ से मैं घास गया यार छोड़ दे अरे मम्मी का क्या कि दाल कहता है लगी शाम को ऊपर नाम मेरा वो देख के लग रहा है 23 मिनट हो गए घास ये रो ले आकर उनका नया फूटना पड़ा आता था सिलेंडर देख लीजिए हेलो तू बेटा डैब डालो इतना बता रहा है हम आपका लाओ एकदम बढ़िया आयो आज से है ना तो मत छोड़ो तक नए नए धारे आप तो यही फिर खेलने हमने कितना पुल बना लिया जब मैंने पर कितना सारा पुल बनाया आज तक बनाया जेदा का अंदर आएगा कौन सा दीदी को तू थोड़ा तो मारू कोई वक्त है मैं सब दिन वो खा जा रहा है उतार भाई खा जाओ इतना यार पानी से भरोगे भाई ये बहुत दिक्कत है खाई खाई सारा लड़ाई है और नहीं मिलेगा अरे रुको हम लड़ाई करवाते भाई ने देंगे क्या कर दिया अरे नहीं दूंगी बैठे पे हां पूरा तरफ टूट जा क्या तो तोड़ा पट्टी टूट गई है फिर से पूरा टूट जाएगा पागल नलायक और बना देखो हम क्या लाए हैं मम्मा किसी अरे देखो हम क्या लाए हैं इसमें हम अपने सामान डालते हैं ये पाइप है गार्डन के लिए जिसको खेत में बस हुई
फिर बैठते हैं सब्जियां बोते हैं पाइप डालते हैं ओ हमारे पास जेसीबी है और घास जेसीबी है अभी जल्दी थोड़ा घास बेचते हैं बहुत सारे तो है रीति है पैंट कितने की कैमरा में कह दो है नूने तो कैमरा खाली उड़ नहीं जाना ये पेड़े पैर रीति अपने कहते हैं कि सुधार के उड़ा कर तेरा कैमरा जाना लाइट थोड़ा बात तेरा और पीछे कैमरा जाना लाइट के यहाँ से सामान ले सकते हैं सबका पाइप डलवाना है वो यहाँ दो पाइप डलवाओ हमें चाहिए पाइप अरे नहीं इसमें नहीं दो सकते खेत में देते कैमरा देख ला आधा तक नहीं आधा अरे पाइप कहाँ डालिए भैया आधा बैठा आपके पास कुदाल है पाइप डालने में काम पड़ता है ये भागा फिर नहीं है हमारा ये रहा कुदाल बता देगा अरे देखो ऐसे कुदाल बता देगा ऐसे ना आयो ये पल्ली थी अब कहाँ डालनी है पाइप कौन कोई जाएगा कहाँ डालनी है पाइप बोले ना देख मैंने कितना बना दिया अरे रे देखला हाथ जाए यहाँ गाड़ा नहीं डालनी बताओ किसी तालाब के पास डालनी है या किसी खेत के पास यहाँ से ऐसे डालते ले ना यहाँ पर यहाँ से अरे भैया ठीक है लग जाओ फिर काम में बीच में इनविजिबल पाइप लगा दे इनविजिबल पाइप नहीं लगानी दिखने वाली अरे भैया हमें पाइप नहीं है माफ कीजिएगा हम ला देंगे आपकी तो हो रहा है मेरा तो पता तुमने पे और कड़ा गेड़ी है कदे बंद रहे और क्या हो गया अरे ये मुझे देना मैं पाइप काटूंगा मैं खुद काटूंगा हम यार इतनी पाइप ये पाइप हमारे काम की अभी देखते हैं कम चल जाएगा कोदाल भी लो आइडिया ठीक है मेरा काम दे तुम भी पाइप दो अरे ये लो अरे ये पाइप रख दे और पाइप और छोटी पाइप हो गई और एक पाइप बची है जो मेरे हो गई काम चल और अरे अभी खुदा यहाँ से भी तो दिख नहीं रहा है देखो अपना ना तुमसे अपनी प्रकाश का आप प्रकाश का पिका कपिया लगा अरे छोड़ो देख सच में वही ना अरे देना खुदा जरा इसको बताते देखो ऐसे करो और इसको ऐसे डाल हो गया हमारा और किसी में करवाना है नहीं कराना है ये रहता है तो इसमें तो है अरे तुम पाइप गलत दाब रहे हो भैया थोड़ा झटका है तुम्हारी है का वीडियो कर लिया वहाँ देखो कौन आ गई यू रे आ लिए बाट देख तो बाड़ी में सुना बैठा होगा बाट देख के रे आ लिए के हो गया देख लो चाहे दूर है रहना पर है ना आगे चलो वीडियो बनेगी आगे खड़े जो अरे घंटा भी हो लिया दूसरा घंटा की लिंक चल रही है आगे खड़े होते हम यहाँ से
थोड़ा खड़े तो दूसरे घंटे की मिनट सेट है थोड़ा सा ये जा चूल्हा का जाओ तब भी हां थोड़ा खड़े हो जाओ चलो अब अरे वीडियो में आए तब मिल गला क्या हर्ष जन्नू का इसका दौड़ लिया कैमरा का नो ओड़े दा फ्रेंड को आगे को इतनी गनी हाथ आयु मैं तब ना ताल कर गए खाना तो चल ये ये तो यार देखो देखते तो जाओगे पर तो कौन कितना कुछ बना दिया अभी फ्लिप कर ना मत करो बाय कर दिया सारा नहीं उठती है हेलो देखो देखो मेरा नया लॉकेट देखो नया लॉकेट हेलो हाय टूट रहा भैया मेरा देखो ये 2 गाय है गाय भी लड़ाई में ओए दूर लगा मिता कड़ा बर्तन गुड़ा हो अच्छा दिखावा पड़ा है अच्छा आपको दिखा पाँच सौ भाई तो चले ओ पाइप भी दो अच्छा गुड़ा दे दे बर्तन दे देखो ये सब नहीं एक तो गुड़ा दो मेरा हाथ दो दिए महेंद्रा इसको तो दूर लेता नहीं तुम सारे इसका मार दी जामन जुमन करे पंजे मार दो ये पाँच सौ बिचु बनती है रे एक तेरा पुल ठीक है वो टैक्सी ग्लास मन्ने बनाया था हद नहीं था पुल बनाया क्यों नहीं मेरा बॉडी गेट को पड़ी एक बत्तख भी कोड़ते रहा था तो ये तू दगा एक बनाते तुम नंबर वीडियो अरे इनका फोन पे भी आई थी अरे वो ट्यूशन पर दिखाई वो दिखाती है का अरे तुम कोई क्लास में पढ़ो तो दूसरी वो ना नहीं दिखाई हां तो कौन सी पढ़ा है तो 5 में हो गई सत्ती में पढ़ा है हां 11 साल का तुम होशियार हो रद्दी सारे होशियार है ये 11 साल का था वो वही रीति है नहीं अरे करा पापा आपको क्या था आपको पक्की क्लास में देख ले अरे दस्ता में कौन सी हो गया पूरी पाइप दबगी ये छठी वो वाली दबगी पाइप 10 साल का पाइप दबगी ये तो 11 साल का छठी में हो जाएगा बत्तख में इंग्लिश में ये रही पाइप ऐसे डाल के ऐसा ना बत्तख में इंग्लिश में ये कौन है डक पहले मिस किया हुआ है डीयूसी के पूरा कौन कर दिया गाय को बोलते हैं अच्छा 2 मल्टीप्लाई 2 कितना है दारो ये तो बहुत बढ़िया और 2 दो चार 22 हुआ है 2 प्लस थोड़ा क्या है दूसरा 2 + 2 मल्टीप्लाई 2 इक्वल 2 मल्टीप्लाई 8 प्लस इक्वल 8 पहला मल्टीप्लाई होगा 6 हाँ पहला जोड़ दो फिर मल्टीप्लाई हां पहला मल्टीप्लाई फिर दो पहला का करो फिर प्लस कितना बाकी असल में वो तो लाई ना और बाकी वही इसका सरल बाकी तो पानी कढ़ाया दूधिया का है दूधिया का है खूब दूध पीवा है जाता घोड़ा पूरा मीनो सिंह पैर की तिसोड़िया मार बदिया टांग टूट कितनी क्या खत्म की न्यू मुझे दे तो खोत्या अरे फुल कसुरे रे पागल कितना है दो अंदर और रुको देती कितने में नसा मार गई मत करो क्यों मुंडा ना आया हम खाली पैर को गया ले बस रहा लेकिन मेरा भी छोड़ फिर हो गए पीछे लो आज सारी कोड हो जी वीडियो में फिर आए तो बात में ठीक है मैं कुछ को बात सही कहूं देखो नहीं